मोस्ट टैलेंटेड लोग कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर क्यों फेल हो जाते हैं? मोस्ट टैलेंटेड लोग कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर इसलिए फेल हो जाते हैं क्योंकि वो अपने काम को दिखाने का आर्ट नहीं जानते। मेरे एक दोस्त हैं, एक टॉप मल्टीनेशनल कंपनी के साथ 10 साल से काम कर रहे हैं। हर बार उनका प्रमोशन किसी और को मिल जाता है क्योंकि वो सिर्फ काम को कंप्लीट करते हैं। तो क्या करें? देखिए, जब भी आपकी मीटिंग हो अपने टॉप बॉसेस के साथ, उससे पहले आप अपने अचीवमेंट की लिस्ट और नोट्स बनाइए। आपने काम डेडलाइन पे कर लिया, ये बहुत अच्छी बात है, आपको तनख्वाह मिलती है उसकी। मगर आपकी अचीवमेंट क्या थी, आपका रोल क्या था? अपनी अचीवमेंट और रोल को हर मीटिंग के अंदर इनडायरेक्टली हाईलाइट करें। जो भी आप अकॉम्प्लिश करते हैं, जो भी आपकी अचीवमेंट है, सोशल मीडिया पे डालें, लिंक्डइन पे डालें। और जब भी आप अपनी बॉस या मैनेजमेंट के साथ मिलते हैं, अपनी रिपोर्टिंग अथॉरिटी के साथ मीटिंग करते हैं वीकली या क्वार्टरली, वहाँ पर आपने बताएं कि जो आपने काम कंप्लीट किया है उसके अंदर आपका रोल क्या था, आपने क्या अकॉम्प्लिश किया है, आपकी अचीवमेंट क्या है और आगे का रोड मैप क्या देंगे। जब आगे का रोड मैप देंगे, ये दिखाएगा कि आप एक प्रोग्रेसिव इंसान हैं, तो उनमें आपका यकीन जागेगा, तो नेक्स्ट प्रमोशन के लिए आप कंसिडर किए जाएंगे।